हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और आप देख रहे हैं डीपी दी व्लॉगर। जैसे कि आप सब जानते ही हैं, हमने एक छोटा सा अभी नया चैनल चालू किया हुआ है। तो ये दिस द सेकेंड एपिसोड, राइट। और सेकेंड एपिसोड फ़िलहाल हम लोग ये लॉकडाउन में ही इसको रिकॉर्ड कर पाएंगे, बिकॉज़ फ़िलहाल अभी लॉकडाउन खुला नहीं है। तो आशा करते हैं कि आप लॉकडाउन में अपने घर पे सेफ़ होंगे और सुरक्षित होंगे, और अपना लॉकडाउन का पीरियड आप भी बहुत बढ़िया बिता रहे होंगे। हम लोग भी लॉकडाउन का ये पीरियड बहुत ही अच्छी तरह से स्पेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो आज जैसे कि आप जानते हैं, हम लोग बाहर तो नहीं जा पाएंगे, पर घर में बैठ के कुछ हम लोग आज वीडियोस बनाएंगे, क्योंकि आप सब जानते हैं बिकॉज़ लॉकडाउन है तो कहीं बाहर घूम तो नहीं पाएंगे। और वैसे हमारा एरिया जो है, मैं भरूच से बिलोंग करता हूँ, राइट। तो भरूच ये ऑरेंज जोन में पड़ता है, पर और हम लोग को 7 to 7 घूमने की परमिशन है। हम लोग कुछ एसेंशियल चीज़ें बाहर लेने जा सकते हैं, पर आप जैसे जानते हैं कि स्पोर्ट्स बाइक या तो सुपर बाइक लेके मैं अगर बाहर निकला और किसी पुलिस वाले ने मुझे पकड़ा, तो मैं उनको ये नहीं बोल सकता कि मैं सब्जी लेने जा रहा हूँ या दवाई लेने जा रहा हूँ, ठीक है। उसको फिजिबल रीज़न नहीं कहते हैं। तो इसी वजह से हम लोग आज बाहर नहीं जाएंगे, पर हम लोग घर में बैठ के ही कुछ वीडियोस बनाएंगे। और आपको ज़रूर ये वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि ये वीडियो जनरली आज तक किसी ने नहीं बनाया होगा। तो हम लोग आज क्या करने वाले हैं, हमारी जो होंडा CBR 600 F4i है, उसमें हम लोग आज कस्टम एग्जॉस्ट डाल के देखेंगे। तो मैंने ये कस्टम एग्जॉस्ट दो एग्जॉस्ट मैंने मंगवाए थे। एक तो मेरे बाइक के साथ पहले से ही आया हुआ है, वो भी कस्टम एग्जॉस्ट है, वो स्टॉक का रेप्लिका है। पर जैसे कि आप जानते हैं, स्टॉक में आपको आवाज़ नहीं मिलती है, ठीक है। पर इसमें जो मेरा कस्टम एग्जॉस्ट लगा है, इसके अंदर बहुत बढ़िया साउंड है। तो वो एग्जॉस्ट हम आज एक बार आपको रेव करके दिखाऊंगा और उसका एक बार साउंड सुनाऊंगा। उसके बाद हमने 2 और एग्जॉस्ट अमेज़ॉन से मंगवाए थे काफ़ी टाइम पहले, तकरीबन मैंने 3-4 महीने पहले ये मैंने एग्जॉस्ट मंगवाए थे। तो ये एक है मेरे पास SC प्रोजेक्ट है, और दूसरा एग्जॉस्ट है टॉस है। ये दोनों रेप्लिकाज हैं, ठीक है। तो हम आज क्या करेंगे, अभी तक जैसे आप देखिए स्पोर्ट्स बाइक है, और 600 सेगमेंट की जो स्पोर्ट्स बाइक है, उसमें कभी किसी ने रेप्लिका एग्जॉस्ट नहीं डाला है। या तो रेप्लिका एग्जॉस्ट डाला होगा तो भी उन्होंने कभी अपने वीडियोस में ये कभी बताया नहीं है कि भाई हमने ये रेप्लिकास डाला है। पर हम लोग आज दोनों एग्जॉस्ट रेप्लिका और रेप्लिका एग्जॉस्ट डालने के बाद इसकी आवाज़ आपको कैसी आएगी वो मैं आपको आज बताऊंगा। मैंने एक टॉस का जो लिया है, ये फ्री फ्लो एग्जॉस्ट है, बहुत ज़्यादा लाउड है। तो मैं इसको जनरली बहुत रेयर लगवाता हूँ मतलब खुद ही लगा लेता हूँ। ये तो बहुत इजी है लगाना, पर बहुत रेयर लगाता हूँ क्योंकि इसकी साउंड बहुत ज़्यादा लाउड है। फ्री फ्लो एग्जॉस्ट है। और दूसरा मेरे पास SC प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट है, वो भी बहुत बढ़िया है। शॉर्ट बॉटल एग्जॉस्ट है, तो साउंड आपको सुपर लाउड मिलती है। और आप जैसे जानते हो 600 cc की जो पुरानी बाइक है, मेरी जैसे पुरानी बाइक है, तो उसमें कैटलिक कन्वर्टर नहीं आते थे। तो कैटलिक कन्वर्टर नहीं होने के मतलब वो नहीं होते थे, इसके लिए उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा लाउड थी। जैसे अभी आपके सारी बाइक देखोगे तो उसके अंदर कैटलिक कन्वर्टर आते हैं, तो उसमें आपको साउंड क्या है, वो बहुत इतनी ज़्यादा खुल के नहीं आती है ज़्यादातर एग्जॉस्ट डालने के बाद। पर हमारा एग्जॉस्ट आप लगाओगे तो बहुत ज़्यादा आपको लाउड साउंड मिलेगी। तो आज हम लोग यही करने वाले हैं, दोनों एग्जॉस्ट लगाएंगे और इसकी साउंड देखेंगे। तो और मैं आपको ये एग्जॉस्ट दिखाऊंगा अभी। सही, मैं आपको दिखाऊंगा। ये एग्जॉस्ट मैंने अमेज़ॉन से मंगवाया था। ये टॉस का एग्जॉस्ट है, ठीक है, फ्री फ्लो एग्जॉस्ट है। तो ये मैंने अभी बॉक्स में पैक करके रखा था। फ़िलहाल अभी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लॉकडाउन में तो मैं फ़िलहाल बाइक नहीं निकालता। तो ये टॉस का एग्जॉस्ट है, फ्री फ्लो एग्जॉस्ट है। इसके अंदर कोई बैफल या कुछ भी नहीं लगा हुआ है, या तो DB किलर नहीं लगा हुआ है। इट्स फ्री फ्लो एग्जॉस्ट, बहुत ज़्यादा लाउड साउंड देता है ये, ठीक है। और दूसरा जो मेरे पास है, मैं आपको दिखाऊंगा। दूसरा जो मेरे पास है वो
ये SC प्रोजेक्ट का है, समझे, ये SC प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट है। दिस ऑल्सो रेप्लिका, ये मैंने 3000 में मंगवाया था अमेज़ॉन से। ये भी बहुत बहुत बढ़िया साउंड देता है। इसके अंदर DB किलर नहीं है और इसके अंदर बैफल लगा हुआ है, पर ये बहुत बढ़िया साउंड देता है। तो ये दोनों एग्जॉस्ट हम आज लगा के देखेंगे, ठीक है, इसके अंदर। और मैं आपको इसकी साउंड दूसरी बाइक के साथ भी कंपेयर करके बताऊंगा कि भाई साउंड, दूसरी बाइक तो अभी फ़िलहाल है नहीं, पर हम लोग कभी कभी आगे वीडियोस बनाएंगे तो आप कंपेयर कर पाओगे। जैसे हमारे ग्रुप में काफ़ी जनों के पास एग्जॉस्ट ओरिजिनल लगे हुए हैं। जैसे मेरा एक फ्रेंड है, आप सब जानते होंगे, आकाश जोशी, जिनकी चैनल है विवा फूड वर्ल्ड करके, उनके अंदर ओरिजिनल एग्जॉस्ट लगे हुए हैं एक्रापॉविक के। और एक्रापॉविक के उनके एग्जॉस्ट कुछ 60,000 रुपये के, 60,000 के एक्रापॉविक के ड्यूअल एग्जॉस्ट है, क्योंकि Z1000 में ड्यूअल एग्जॉस्ट लगते हैं। तो 60,000 रुपये के 2 एग्जॉस्ट है, मतलब 30,000 का एक एग्जॉस्ट पड़ा। अब समझो 30,000 रुपये के एग्जॉस्ट में आपको जो साउंड मिलेगी वही सेम साउंड आपको ये रेप्लिका में उससे भी बेहतर साउंड मिलेगा। तो ये कैसा है, जिसके पास अगर स्पोर्ट्स बाइक जिसने ले लिया है और जिसका बजट नहीं है अभी फ़िलहाल कोई पैसा खर्चने का 20,000 या 30,000, तो आप ऐसे रेप्लिका एग्जॉस्ट लगवाने के बाद वो सेम साउंड आप पा सकते हैं। पर हाँ, एग्जॉस्ट लगवाने के बाद बाइक के अंदर क्या प्रॉब्लम आ सकती है या तो बाइक के परफॉर्मेंस में क्या प्रॉब्लम आ सकती है वो मैं आपको नहीं बता पाऊँगा, बिकॉज मैंने भी 3 महीने पहले ये एग्जॉस्ट लगवाए हैं और मुझे फ़िलहाल अभी कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है। काफ़ी जन ऐसा बोलते हैं कि फ्री फ्लो एग्जॉस्ट है, वो लगवाने से बाइक के इंजन में प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं ये आपको सिर्फ वीडियो के द्वारा साउंड बता सकता हूँ। बाइक के परफॉर्मेंस में के अंदर क्या हो सकता है, परफॉर्मेंस किस तरह का आएगा बाइक का, वो मैं आपको अभी बिल्कुल नहीं बता पाऊँगा, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम अपनी बाइक के पास चलते हैं और मैं आपको तीनों एग्जॉस्ट के साउंड सुनाऊँगा। तो स्टे ट्यून, चलते हैं अपनी बाइक के पास। तो गाइस, ये है हमारी बाइक और अभी हम एग्जॉस्ट चेंज करके देखेंगे। तो जस्ट स्टे ट्यून, मैं आपको एग्जॉस्ट चेंज करके पहले तो मैं आपको ये स्टॉक जो एग्जॉस्ट है उसकी साउंड सुना देता हूँ, ठीक है। ये जो स्टॉक एग्जॉस्ट लगा हुआ है, आई मीन कस्टम एग्जॉस्ट, स्टॉक तो नहीं बोल सकते, पर ये स्टॉक का रेप्लिका है, पर ये साउंड बहुत बढ़िया देता है। तो इसका एक बार हम लोग साउंड चेक करेंगे और उसके बाद मैं आपको ये जो एग्जॉस्ट लगे हैं पड़े हुए हैं, एक SC और एक टॉस, इसका आपको साउंड सुनाऊंगा। तो मैं आपको चेंज करके एक बार साउंड सुना देता हूँ।
हेलो गाइस, हम लोग हमारी बाइक में तीन एग्जॉस्ट चेंज करके हम लोग अभी घर के अंदर आ गए हैं। तो हमने तीन एग्जॉस्ट एक बार चेंज करके देखे और बहुत बढ़िया साउंड मिली हमें। आप खुद भी देखिए ये वीडियो को और हमें कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि आपको कौन सा एग्जॉस्ट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा या तो किसकी साउंड आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी है। तो ऐसे वीडियोस हम लोग आपके लिए दूसरी बार लाते रहें। अगर आपके कमेंट्स आएंगे तो हमें ये पता चलेगा कि यू आर इंटरेक्टिंग विद अस, आई मीन आप हमारे वीडियोस देख रहे हैं, हमें ये पता चलेगा। तो प्लीज़ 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 हमें कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स दीजिए, ठीक है। और आशा करते हैं आपको आज का वीडियो ये पसंद आया होगा। ये वीडियो का इंटेंशन यही था कि आप ये जान पाएँ कि जो सस्ते वाले एग्जॉस्ट हैं उसको आप सुपर बाइक में लगाने के बाद कैसी साउंड पा सकते हैं। जो हमारे पास 2-3 एग्जॉस्ट थे वो हमने लगा के आपको दिखा दिया कि आपको कैसी साउंड इसके अंदर से आपको मिल सकती है। तो ये वीडियो इसी के साथ हम लोग यहीं पे एंड करते हैं और होप सो आप हमें ऐसे ही शेयर सपोर्ट करते रहेंगे और हमारे वीडियो को शेयर करते रहेंगे, लाइक करते रहेंगे, बिकॉज आपके सपोर्ट के अलावा हम लोग कुछ भी नहीं है। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक यू।